है तो तुम्हारे एप्स के साथ मैं जिंदगी भर खेलती रहूंगी क्या? So nice, like can I touch it? Can I touch it? पैसे वैसे हैं तुम्हारे पास? उन्हें रख। Yes. क्या हुआ? आप बोल क्यों नहीं रहे हो? बोल नहीं सकते? ओके। क्या वो कुछ काम था आपको? अच्छा अच्छा थैंक यू। क्या हुआ? मतलब कोई नीड है किसी चीज़ की? क्या? सॉरी? कोई नहीं है? क्या हुआ? नहीं फ़ोन पे नहीं बोलो। धूप आ रही है? कोई बात नहीं। तुम बोल नहीं सकते? क्यों? क्या वो बचपन से ही ऐसे? मम्मी पापा हैं? घर में सब हैं तुम्हारे? देख भी नहीं सकते चश्मा लगा रखा है? चलो देख सकते। टाइम देखना आता है? बताना कितना हो रहा है टाइम देख के? अच्छा बोल ही नहीं सकते। नहीं मेरे पे दिमाग है, तुम पे रोका क्यों है मुझे? ओके सो मैं क्या कर सकती हूँ? नंबर? अरे नहीं नंबर क्यों चाहिए? नहीं नंबर किस लिए चाहिए? आप तो बोल नहीं सकते हो। वीडियो कॉल करती हैं? अच्छा नहीं आप मेरा इंस्टाग्राम ले सकते हो अगर चाहिए, अदरवाइज नंबर तो नहीं। अच्छा नंबर चाहिए? नहीं मैं ऐसे नंबर नहीं दे सकती किसी अननोन को। बस ऐसे ही, ऐसे थोड़ी ना कोई भी किसी को नंबर दे देगा। नहीं सॉरी, अगर आपको किसी चीज़ की नीड है तो मैं दे दूँगी। क्या? अरे नंबर नहीं दे सकती मैं, वैसे अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो मैं कर सकती हूँ। क्या चाहिए? तुमने क्यों रोका? दिल चाहिए तुम्हें? पागल हो? ठीक है नंबर चाहिए? दिमाग ज़्यादा चल रहा है, मतलब बोल नहीं सकते तो दिमाग ज़्यादा चलाओगे अपना? अच्छा एक चीज़ ज़्यादा है तुम्हारी? मतलब हर चीज़ आती है, सिर्फ बोल ही नहीं सकते हो। थोड़ा बोलना भी सीख लेते। डॉक्टर को दिखाया था अपने आप को? क्या बोला डॉक्टर ने? मैं चली साथ में? क्या बोलूं डॉक्टर से कि कौन हो तुम मेरे? भाई बोल दो तो? रो क्यों रहे तो? अच्छा भाई नहीं बोला तो क्या बोलना है? बॉयफ्रेंड? कब बने तुम मेरे बॉयफ्रेंड? आज? क्या है तुम में ऐसा बॉयफ्रेंड बनाने जैसा? फोन पे बात करोगे? बात कैसे करोगे तुम? अच्छा वीडियो कॉल पे करोगे? तो मैं पूरी लाइफ टाइम तुमसे सिर्फ आऊँ करती रहूँगी? क्या? बात करनी है वहाँ, बात तो करोगे ही नहीं। चैट करोगे? मैं ज़्यादा चैट नहीं करती, मुझे चैट्स का शौक नहीं है। घर ले जाओगे? मैं आपके घर पे जाऊंगी। आप अच्छे हो? जोड़ी? किसने बोला? मैं बोल रही हूँ? नहीं ऐसा कुछ नहीं है, आप ठीक है, मतलब अननोन हो, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो मैं कर सकती हूँ, बट ऐसा कुछ नहीं है। जोड़ी तक पहुँच गए आपको। तुम्हारे में कुछ ऐसा है जिसकी वजह से मेरा बॉयफ्रेंड क्या कर रहे हो? क्या? बस ठीक है, मतलब अच्छे देखते हो? हाँ मतलब ठीक है। नहीं मतलब हाँ एक चीज़ दिखाओ, मतलब अपनी बॉडी दिखा दो जो तुमने बना रखी है अच्छी। ओके ओह माय गॉड। ओके शो मी। ओह नाइस, लाइक कैन आई टच इट? ओके ऑलराइट ओके। हाँ वैसे ऐप्स वाले बंदे होते हैं बॉयफ्रेंड मटेरियल, बट
हाँ नंबर हाँ नंबर दूँ हाँ ऐसे थोड़ी दिया जाता है नंबर, हाँ ऐसे नहीं दिया जाता। हाँ। मतलब तो तुम्हारे ऐप्स है तो तुम्हारे ऐप्स के साथ मैं जिंदगी भर खेलती रहूंगी क्या इनके साथ? मेरी लाइफ टाइम ऐसे रहने वाले। हाँ कितना टाइम स्पेंड करते हो जिम में? 2 घंटे। पैसे वैसे हैं तुम्हारे पास? बहुत है। किसके? तुम्हारे मम्मी पापा के? तुम्हारे? जॉब करते हो तुम कहीं? कहाँ पे करते हो? मेरे दिल में करते हो, और मेरे दिल में जॉब करने के तो पैसे मिलते हैं। कहाँ से? मतलब इतने फ्लर्टी बचपन से ही हो कि कुछ बड़े हो गया कुछ मुझे देख के हो गया? मुझे हर लड़की को देख के फ्लर्टी हो जाते हैं। लग तो यही था मुझे। कपड़े पहन लो अपने। मैं देख रही हूँ ठीक है, अब लड़कियाँ भी देख रही हैं। नहीं बट फिर भी Yeah, cool. What number? Oh, okay. मेरा नाम, हाँ नंबर ले लिया, नाम तो पूछा ही नहीं। सोनालिका। हाँ हाँ। सोहेल, ओके नाइस नेम। ओके या जा रहे हो? ठीक है, ओके बाय। अच्छा मुझे लेके जाना है? कहाँ लेके जाओगे? घर? नहीं घर क्यों जाएंगे हम? नहीं आप जाओ, हम बात करेंगे वीडियो कॉल पे। ओके चलो कपड़े पहन लो अपने और ये लो। हाँ कॉल करना मुझे। हाँ बाय हाँ बाय।